वीडियो और इस वीडियो में हम देखेंगे आप अपने वॉइस क्वालिटी को कैसे बेटर कर सकते हो ऑडेसिटी के अंदर एडिट करके। अगर आपके पास कोई अच्छा सा माइक नहीं है लेकिन फिर भी आप अपने वॉइस क्वालिटी को बेटर करना चाहते हो तो आप इस ट्यूटोरियल को फॉलो कर सकते हो, इससे आपकी हेल्प हो जाएगी। या तो अगर आपके पास पहले से ही अच्छा माइक है लेकिन आपको उसको एडिट करके और बेटर करना है तो भी आप इस ट्यूटोरियल को फॉलो कीजिए, इससे आपको बेनिफिट होगा। और अगर आप एक यूट्यूबर हो तो आपके वीडियो ये बहुत काम आएगी क्योंकि आपके वीडियोज़ की साउंड क्वालिटी अच्छी हो जाएगी। सो लेट्स स्टार्ट। तो यहाँ मैंने अपने सामने ऑडेसिटी ओपन कर लिया है और ऑडेसिटी ओपन करने के बाद आपको जो भी फाइल को एडिट करना है उसको यहाँ फाइल पे क्लिक करके ओपन पे क्लिक करके वो ऑडियो फाइल को आप ऐड कर लेना। जो भी फाइल को आपको एडिट करना है वो यहाँ पे आ जाएगी या फिर डायरेक्टली ड्रैग कर लेना। अभी मेरे पास कोई फाइल नहीं है एडिट करने के लिए, इसलिए मैं यहाँ पे डायरेक्ट क्लिक करके रिकॉर्ड कर लूँगा अपने लिए। और इस बात का ध्यान दीजिए, जब भी आप कोई ऑडियो रिकॉर्ड कर रहे हो तो अपने बैकग्राउंड नॉइज़ को कम से कम करने की कोशिश कीजिए। एडिट करके हम बैकग्राउंड नॉइज़ को निकाल ज़रूर सकते हैं लेकिन उससे हमारी वॉइस पे फ़र्क आता है। तो हमारी वॉइस पे फ़र्क आता है तो वो अच्छा नहीं रहेगा क्योंकि अब हम उसको बेटर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें हमारी वॉइस पे थोड़ा फ़र्क भी पड़ रहा है। तो इसीलिए जितना कम कर सकते हो बैकग्राउंड नॉइज़ को उतना कम रखिए तो ज़्यादा बेटर होगा। और जब आप ऑडेसिटी में रिकॉर्ड कर रहे हो या कुछ भी दूसरे इसमें सॉफ्टवेयर में रिकॉर्ड कर रहे हो, डायरेक्टली वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हो, तो स्टार्ट करने से पहले 5 सेकंड्स का गैप दे दीजिए जिससे हम बैकग्राउंड नॉइज़ जो थोड़ी बहुत होगी उसको निकाल सके। वो मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है आपको। वैसे मैंने उस पर एक वीडियो भी बनाई थी, आप यहाँ आई बटन पे जाके चेक कर सकते हो। तो ये वाली वीडियो में उसके बारे में थोड़ा सा ही बताऊँगा फटफट की कैसा करना है, आप जाके वहाँ पर चेक कर सकते हो आपको टोटली कैसे करना है। वैसे इसमें कुछ है नहीं देखने जैसा लेकिन फिर भी। तो मैं अभी कुछ रिकॉर्ड कर लेता हूँ यहाँ पे क्लिक करके। क्या रिकॉर्ड करूँ, एक सॉन्ग की लाइन गा देता हूँ। Your hand fits in mine like it's made just for me, but bear this in mind, it was meant to be, and I'm joining up the dots with the freckles on your cheeks, and it all makes sense to me। तो यहाँ हमारी ऑडियो रिकॉर्ड हो चुकी है। इसको एडिट करने से पहले एक बार रॉ फॉर्म में सुन लेते हैं कि एडिट करने से पहले रॉ फॉर्म में कैसी सुनाई देती है, उसके बाद एडिट करके सुनेंगे। तो पहले डायरेक्टली सुन लेते हैं। अभी यहाँ पे तो कोई ऑडियो है नहीं, डायरेक्ट यहाँ से स्टार्ट हो रही है तो हम पहले यहाँ से ही डायरेक्ट सुन लेते हैं। Your hand fits in mine like it's made just for me, but bear this in mind, it was meant to be, and I'm joining up the dots with the freckles on your cheeks, and it all makes sense to me। सॉरी अबाउट दैट। अगर आपके कान अभी तक ठीक है इस आवाज़ को सुनने के बाद तो बढ़ते हैं आगे ट्यूटोरियल में। तो देखते हैं हमको एडिट करने के लिए सबसे पहले क्या करना है। तो सबसे पहले बैकग्राउंड नॉइस निकाल देते हैं। तो जितनी एरिया में बैकग्राउंड नॉइस है पहले उस एरिया को हाईलाइट कर लेते हैं हम ऐसे लेफ़्ट क्लिक से ड्रैग करके। इसीलिए मैंने बोला था रिकॉर्डिंग स्टार्ट करने के 5 सेकेंड बाद बोलना शुरू करना। तो जितनी बैकग्राउंड नॉइस है उतनी एरिया हमको मिल जाएगी। तो अब मैंने उसको सेलेक्ट कर लिया है और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ इफेक्ट में जाता हूँ और फिर नॉइस रिडक्शन में जाता हूँ। यहाँ से गेट नॉइस प्रोफाइल करता हूँ और पूरा इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। डबल क्लिक करके ये पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। वापस से इफेक्ट में जाके यहाँ पे रिपीट नॉइस रिडक्शन पे क्लिक कर देता हूँ तो इससे हमारी बैकग्राउंड नॉइस निकल जाएगी। वैसे इस पर मैंने अलग से वीडियो बनाया है, आप जाके चेक कर सकते हो। तो ये तो हो गया नॉइस रिडक्शन, हमारी वो बैकग्राउंड नॉइस निकल गई। अब देखते हैं इसके बाद क्या करना है। इसके बाद आपको वापस से इफेक्ट में आना है। इफेक्ट में आपके आने के बाद यहाँ पे इक्विलाइजेशन में आना है। ये इक्विलाइजेशन में आ गए। यहाँ से आपको सेलेक्ट कर्व का ऑप्शन दिया रहेगा, वो सेलेक्ट कर्व के ऑप्शन में जाइए और यहाँ से बेस बूस्ट को ऐड कीजिए। इससे आपकी आवाज़ थोड़ी और डीप हो जाएगी, थोड़ी और मैनली हो जाएगी। और अगर आप लड़की हो तो कोई सेंस नहीं बनता इसको करने का, आप अपनी आवाज़ को मैनली क्यों बनाना चाहोगे। तो इसलिए करके आप अपने वॉइस में बेस ऐड कर सकते हो, आपकी वॉइस और डीप हो जाएगी। तो ये कर लीजिए और फिर यहाँ पे ओके दबा दीजिए। तो यहाँ देख सकते हो हमारी थोड़ी वेव्स में डिफरेंस आ चुका है, यानी इसमें थोड़ा बेस ऐड हो चुका है। यहाँ पे बेस ऐड होने के बाद वापस से इफेक्ट में आइए और इफेक्ट में आने के बाद ये बार यहाँ पे कंप्रेसर लिखा है, ये कंप्रेसर पे क्लिक कीजिए और ये डिफ़ॉल्ट सेटिंग भी काम कर देगी आपके लिए। अगर आपको चेंज करना है तो आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पे डिफरेंट सेटिंग्स को यहाँ आगे पीछे करके ट्राई कर सकते हो आपके लिए अगर कुछ और बेस्ट करता है तो। लेकिन ये डायरेक्टली डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स भी बहुत अच्छा काम कर देती है। तो यहाँ पे ओके पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे हमने कंप्रेसर को भी ऐड कर दिया है और कंप्रेसर पे ऐड करने के बाद वापस से इफेक्ट पे आइए। इफेक्ट पे आने के बाद यहाँ पे नॉर्मलाइज पे आइए और नॉर्मलाइज पे ओके क्लिक कर दीजिए। इससे आपकी ऑडियो नॉर्मलाइज हो जाएगी। और उसके बाद यहाँ वापस इफेक्ट में आइए। इफेक्ट में आने के बाद यहाँ पे आपको नीचे लिमिटर मिलेगा, तो ये लिमिटर पे क्लिक कीजिए
और इसकी भी डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स रहने दीजिए और ओके दबा दीजिए। तो ये हो गई इतनी एडिटिंग। वैसे कुछ लोग इसमें ट्रेबल भी ऐड कर देते हैं, जैसे वापस से यहाँ पे इक्वलाइजेशन में आए और इक्वलाइजेशन में आने के बाद सेलेक्ट कर्व में यहाँ से ट्रेबल बूस्ट भी सिलेक्ट करते हैं, लेकिन वो मेरी आवाज़ के लिए सही नहीं लगता है। जब भी मैं ऐड करता हूँ तो और ख़राब हो जाती है, इसीलिए मैं इसको ऐड नहीं करता हूँ। आप अपनी वॉइस पे ट्राई कर सकते हो, इसको कम ज़्यादा करके और थोड़ा नीचे या और ऊपर करके ट्राई कर सकते हो। मैं इसको अपनी वॉइस में नहीं ऐड करता हूँ। तो अभी हम देख लेते हैं, हमने इतना एडिट किया है तो इसके बाद मेरी वॉइस कैसी साउंड कर रही है। Your hand fits in mine like it's made just for me, but bear this in mind, it was meant to be, and I'm joining up the dots with the freckles on your cheeks, and it all makes sense to me. So yeah, ये थोड़ी सी चीज़ें करके आप अपनी साउंड क्वालिटी को थोड़ी सी बेटर बना सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कर दीजिए, जाके मेरे चैनल पर दूसरी वीडियोस को चेक कीजिए, और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पे नीचे क्लिक कर दीजिए। सी यू गाइस।